ये देखिए जी, ये साउंड के लिए गाड़ी आई है या GL आई, इसके साउंड पे काम करेंगे। इसकी साउंड जो है ना, आवाज़ बिल्कुल ख़राब है। अभी इसके टैपट बनाएंगे, इसके टैपट की आवाज़। आप हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको दिखाएंगे कि इसके जो टैपट हैं ये कैसे, क्या है टैपटों को। स्टार्ट कर। थोड़ी देर दे। ये देखें जी, ये है इसका साउंड। बंद कर दे। तो अभी इसके साउंड पे हम काम करेंगे और आपको दिखाएंगे। काम करने के बाद इसका जो साउंड होगा वो आपको चेक करवाएंगे। ये भी टीम लगी हुई है इसको खोलने के लिए। इंशाल्लाह खोल लेंगे तो ये VIP हो जाएगी गाड़ी। खोलो भाई खोलो। तो अभी ये 1KZ का इंजन खुला हुआ है जी, इसके ऊपर काम कर रहे हैं हम। तो ये देखिए, ये ब्लॉक भी लगा हुआ है। ये पड़ा है जी ब्लॉक 1KZ के इंजन का। और ये उस्ताद पेंटर लगे हुए हैं। आज सुबह सुबह का टाइम है और अभी हम 1KZ भी बनाएंगे और इस गाड़ी के जो साउंड पे काम करेंगे, इसके टैपट बनाएंगे। इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे कि इसका साउंड कैसे बनाया हमने, कैसे साउंड इसका निकला है। अब हमारे साथ साथ रहिएगा। ये साउंड प्रॉब्लम है जी इस गाड़ी को। उनको तेल मारना सी माड़ा जा। ये देखें, हमारी जो GL आई है ना, अभी ये टैपट कवर खोल लिया हमने। ये कोयलें भी हमने निकाल ली हैं और अभी जो है ना, इसके साउंड पे काम करेंगे, इसके टैपट बनाएंगे। आप हमारे साथ साथ रहिएगा। देखें जी, हमारी मुकम्मल वीडियो देखें आप। कोई भी बंदा हमारी वीडियो देखने वाला ये टैपट बना सकता है, कोई भी बंदा। थोड़ी मेहनत का काम है बस।
घुमा देना। घुमा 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 उत्तों भी घुमा लेना, सफा नहीं घूम जाना। घुमा घुमा व्हील खोल लेना। इसका कैम खोलने लगे हैं हम। ये टैपट बनाएंगे, इसका साउंड ख़राब है, अभी साउंड पे काम करेंगे इंशाल्लाह। आप हमारे साथ साथ रहिए। और ये देखें हम टैमक अभी खोलने लगे हैं इसका। अभी इसका टैमक खोल लिया तो ये अभी कैम बाहर निकाल लेंगे हम इधर से। और ये टैमक प्लेट आप देखें, टैमक प्लेट नहीं खोलते हम। अभी ऊपर से कैम खोल लेंगे ये और इसके टैपर बनाएंगे, ऊपर से ही बनाएंगे। ये बढ़ गया और ये तार इधर डालेंगे इसको। चलो अगली गेम खोलो। अरे खड़ी रहे गराड़ी मराड़ी इतने बारह दे खोल। अपने कैम ले आ भेज ले। हाँ कर दो बात। और कोई कोली देख चुके, कोली खराब है। ये अंदर से खराब है, अंदर से कट जाती है। ये अंदर से कटी हुई है, ये आवाज़ कर रही है। अभी ये चेंज कर देंगे तो हमारी गाड़ी जो है बिल्कुल साउंडलेस हो जाएगी। जैसे कि कोई भी बंदा ये टैपर बना सकता है, अगर हमारी तसल्ली से वीडियो देख ले तो कोई भी बंदा ये टैपर बना सकता है। परसेंट है अंदर से वो कटी हुई है, हो चुके हाथ में लगा कटी हुई है। कट ला मोटर से बोल तक ले चलो बाहर कट ले खाने।
ਕੱਢ ਜਲਦੀ ਰਹਿਣ ਦੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਕੱਢ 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 मोटर बंद कर देते चल ले कभी टाइम पार चल चला बड़ी चाबी भी दे चल है जी ਉਹਦੇ ਚਾਬੀ 19 ਦੀ ਲੈ ਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੁਣ ਲੈ ਇੱਥੇ ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਫੜ
दोनों पहले केम टायर कर छड़ दे। खड़ जाते चल ला दे। ये देखे टैमक बना लिया हमने और अभी हम फिट कर रहे हैं इसको 12 के काबले ला। ये देखें, ये बस तार का कमाल है। जो हमने तार डाली हुई है ना, ये टाइमर को वो एडजस्टर को दबा के रख दिया। ये देखें, ये वाली तार है। चबी चबी के साथ ये हो गया एडजस्टर तैयार। बिल्कुल ओके, कस दे सब कुछ। 14 का नट भी कट करना। चल ना ना देखा। हाँ क्या अपनी तरह मसाला मार के देखो, बुला के लाओ इधर। मारी बाजी जरा सुन मारी। मारी रख है। बस कर शॉर्ट बना।
हमने टैपर बना लिए इस गाड़ी के। अभी आपको इस गाड़ी का साउंड चेक करवाते हैं। पहले इस गाड़ी का जो साउंड है हमने वो वीडियो में चेक करवाया है आपको, आप देखें। तो इसका सिर्फ हमने टैपर कवर खोला है जी, कोई प्लेट नहीं खोली, कोई और चीज़ एक्स्ट्रा नहीं खोली, जो कि सिर्फ टैपर कवर खोला है और केम में खोली हैं और टैपर बनाया और अभी हमने इसको फिट कर दिया। स्टार्ट करो जी भाजी साहब। अभी ये देखें साउंड करीब तो आ गया, बंद रिकॉर्ड करके दिखाना। ये आप साउंड देखें हमारे इंजन का माशाल्लाह बिल्कुल ओरिजिनल हो गया, लाले कवर के ऊपर माशाल्लाह बेहतरीन साउंड हो गया। रेसा मार दरा फौजी एक दो थोड़ियाँ। ये गाड़ी हमारी बेहतरीन हो गई। हमारी ये छोटी सी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और अगली वीडियो तक हमें इजाज़त दें। और अगर किसी बंदे को मालूमात चाहिए हो ये टैपर के मामले में तो हम हाजिर हैं, जितनी मालूमात आपके साथ शेयर करें। तो फिर जाते भी हम स्कैनर लगा के इसको क्लियर करेंगे, तो आप हमारे साथ साथ रहिएगा। ये अभी हम इसको वो जो है ना ये क्लियर कर देंगे। जब इसकी चेक लाइट जल रही है ना, वो चेक लाइट इसकी बंद हो जाएगी तो गाड़ी हमारी यस हो जाएगी। कौन सा मॉडल है? 2018 में। देखो साउंड लेस कर दिया, कट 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 कर दी। सिस्टम सिलेक्शन ऑफ द इंजन। डेट सर्जन ने ग्रिप पट्टे उन्होंने वो लाइट चलेगी हमारी। ये इधर हमारे कोड चलेगा, ये देखें ये कोड चलेगा। अभी कोई कोड नहीं है, ये देखें। और चेक लाइट भी बंद है और हमारी गाड़ी भी स्टार्ट खड़ी है। चलो एक मिनट तो बस भाई तेरी गड्डी दे हालात आ इधर आ। ये फिर ये जल्दी ना मोबाइल खाना शुरू कर देगी। ये देख, ये देखी, ये देखी वो वीडियो बना कॉल करके। ये मिट्टी है, ये फिर रिंग खत्म हो जाती है इन्नी मिट्टी नाल। सोच ला के बराबर इसी दबा अटकी में दे सोच ला। छाड़ना रेस हला हला चल चल बस कट करो। एक गड्डी खरीदी आजादी आती थोड़ी उन्होंने तैयार करके फिर अगली गड्डी पे फुल कटाई करना है। कटाई बहुत होती है।